The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Ande dete hain, ande dete hain. Yeshu Masih ke naam se ande dete hain. Behre sunte hain, behre sunte hain. Yeshu Masih ke naam se behre sunte hain. Langre chalte hain, langre chalte hain. Yeshu Masih ke naam se langre chalte hain. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. A very warm welcome to everybody today. आज हम सभी का अभिवादन करते हैं इस समय. We're continuing in Hebrews 11. और इब्रानी के पत्र उसके 11वें अध्याय को हम आगे बढ़ा रहे हैं. We are in verse 29. और आज हम 29वें आयत में आ चुके हैं. By faith they passed through the Red Sea as by dry land, which the Egyptians are seen to do were drowned. विश्वासी से लाल समुद्र के पार ऐसे उतर गए जैसे सूखी भूमि पर से, और मिस्रियों में वैसा ही करना चाहा कि वे सब डूब गए. After the firstborn of all the Egyptians were killed. जब हर एक मिस्री के पहलौठे मरने के बाद इस प्रकार के कार्य. तब क्या हुआ वहाँ पर? Pharaoh's heart was again hardened. फिरौन का हृदय फिर उसी प्रकार कठोर हो गया. First he let them all go. सबसे पहले वो कहता है कि सभी चले जाएं. After they went, he said, "Follow them." उनके जाने के बाद फिरौन कहता है कि उन इस्राएलियों का पीछा करें सभी लोग. All the chariots of Pharaoh started following them and wanted to capture them. और फिरौन के हर एक रथ उन इस्राएलियों का पीछा करने लगे और उन्हें पकड़ना चाहा. We can read that from in Exodus chapter 14. और हम उसे पढ़ सकते हैं निर्गमन उसके 14वें आयत में. How the Egyptians pursued these people. They were going on foot and here were all the Egyptian army following them in chariot. और हम देखते हैं इस्राएली सभी पैदल चल रहे थे, बल्कि मिस्रियों को हम देखते हैं रथों में उनका पीछा करते so हुए पीछे गए. They reached where the Israelites were camping. और जहां पर इस्राएली ठहरे थे वहां पर बहुत ही जल्दी मिस्री पहुंच चुके थे अपनी सेना And के साथ. What was happening was they were on the banks of the Red Sea. और हम देखते हैं कि लाल समुद्र के तट में वो पहुंच चुके थे वे सभी लोग. In front of them was the Red Sea. उनके सामने लाल समुद्र था. And behind them was the Egyptian army. उनका पीछा कर रही थी या पीछे थी फिर उनकी सेना. They didn't know where to go. उन्हें नहीं पता कहां जाना है. They were so frightened. वे सभी बहुत ही भय के साथ. They turned towards Moses. और वो मूसा की ओर मुड़ गए. You brought us here to kill. और वो कहने लगे कि यहाँ तू ले आया हमें मारने के लिए. Complaining and murmuring against Moses. मूसा के विरोध में इस प्रकार कुड़कड़ाने और शिकायत Moses करने लगे. Went to the Lord. मूसा परमेश्वर के पास जाता and है. This is what the Lord said. और इस प्रकार परमेश्वर उनसे कहता है Verse यहाँ 13. पर उसका 13वां आयत. Moses said unto the people. और मूसा ने लोगों से इस प्रकार कहा. Fear ye not. डरो मत. Stand still. और यहोवा कहता है कि आप स्थिर रहो यहाँ and पर. See the salvation of the Lord. और देखे उद्धार का काम जो प्रभु का. While he will show you today. जो आज तुम्हें वो दिखाएगा. For the Egyptians whom you have seen today. जिन मिस्रियों को तुमने आज देखा है. He shall never see them anymore forever. उनको तुम सदा के लिए कभी नहीं देखोगे. The Lord shall fight for you. और प्रभु आपके लिए लड़ेगा. And he shall hold your peace. और तुम चुपचाप रहो इस वक्त. See what the Lord said in verse 15. 15वें आयत में प्रभु इस प्रकार कहता है. The Lord said unto Moses. और यहोवा ने मूसा से कहा इस प्रकार. Wherefore criest thou unto me? तू क्यों मेरी ओर दुहाई दे रहा है? Speak unto the children of Israel. इस्राएलियों को आज्ञा दे और that they go forward. कि यहाँ से कूच करे आगे की ओर. Lift thou up thy rod. और तू अपनी लाठी उठाकर. Stretch out thine hand over the sea. और अपना हाथ समुद्र के ऊपर बढ़ा. And divide it. और दो भाग किया वहाँ पर.
एंड द चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल शैल ग्रो गो ऑन ड्राई ग्राउंड थ्रू द मिडस्ट ऑफ द सी। और इसराइली बच्चे उस सूखी भूमि से जो दो भाग किया गया है आगे लगातार बढ़ते जाएंगे। You know, the Israelites had never heard of such a miracle before. इसराइली कभी उस प्रकार के अद्भुत को कभी नहीं सुना या देखा। So we are also like them. हम भी उसी प्रकार के लोग When we have problems, we cry unto the Lord. जब समस्या हमें होती है हम प्रभु की ओर देखकर रोते What हैं। did God tell Moses? प्रभु ने क्या कहा मूसा से? Lift up your rod. उस लाठी को उठा ले। Today our rod is the word of God. और आज हमारी लाठी परमेश्वर का वचन है। And if we are willing to lift up the word over our situation, हमारी परिस्थिति के ऊपर अगर परमेश्वर के वचन उठाने के लिए हम तैयार हैं तो Then we will see the situation bowing down to the word of God. तब हम देखेंगे कि परिस्थिति नो वचन के सामने झुकते हुए For any need that we have in our life. आत्मा के सामने समर्पित करे वो कहेगा किस आयत के साथ हम उस परिस्थिति के विरोध में खड़े रहें उस कार्य को करने के लिए। Today we don't fight against flesh and blood. आज हम नहीं लड़ते मांस और लहू से। We fight with principles and we fight with all the evil, wicked hosts in the heavenly places. और स्वर्गीय स्थानों में जो दुष्ट आत्मा के जो सामर्थ्य उससे हम overcome them, उन पर जयवंत होने के लिए you just need the word of God. केवल आपको चाहिए परमेश्वर का वचन। You must tell yourself like Moses said. अपने आप से कहें जिस प्रकार मूसा ने कहा था Egyptians whom I see or the demons that I see working in my life I will never see them again मिस्र को जो देखता हूं जो दुष्ट आत्मा मेरे जीवन में कार्य करता है उनको मैं आगे कभी नहीं देखूंगा अपने जीवन Because में I'm going to lift up the name of Jesus above every other name क्योंकि मैं यीशु के नाम को उठाऊंगा जो सभी नामों से ऊंचा नाम है I'm going to lift up the word of God above my situation मेरे परिस्थिति के ऊपर मैं परमेश्वर के वचन को उठाने जा रहा हूं I'm going to believe in the word and trust in the word that it has enough power to fulfill itself और जो वचन दिया गया है उस पर मैं भरोसा करूंगा और उसी को कहूंगा और वो परिस्थिति के ऊपर जयवंत होगा When you do that आप उस प्रकार करेंगे you are sending out the sword of the word of God. आप उस परमेश्वर के वचन को तलवार को भेज रहे हैं lifting up the sword against the enemy. दुश्मन के सामने उस तलवार को उठा रहे हैं Just like when Jesus was tempted, he used the word against the enemy. You are using the word against the enemy to destroy him out of your life. जब यीशु उस प्रकार परीक्षा का सामना करता है दुश्मन के सामने परमेश्वर के वचन को उठाया उसी प्रकार शैतान के विरोध में आप भी उस वचन को उठा here they saw a miracle और यहाँ पर उन्हें चमत्कार को देखा where there was a way where there was no way वहाँ पर उस मार्ग को तैयार करता है बल्कि हम देखते हैं जहाँ पर वो मार्ग था नहीं made a way for them. परमेश्वर ने एक राह उनके लिए खोल where दिया there was no way. जहाँ पर कोई रास्ता वहाँ पर नहीं थी Today, you may be saying, My life is in such a situation that it seems like there is no way. आप भी उसी प्रकार कहते होंगे आज की मेरी परिस्थिति मेरे सामने एक मार्ग नहीं है मेरे लिए फीलिंग लाइक द इज़राइलाइट आप महसूस कर रहेंगे इसराइलियों के समान अपने जीवन में इन फ्रंट ऑफ यू लाल समुद्र आपके सामने होगा एंड द इजिप्शियन आर्मी बिहाइंड यू और मिस्री सेना आपके पीछे बट आवर गॉड इज सो ग्रेट मगर हमारा परमेश्वर सामर्थ्य आवर गॉड इज सो वंडरफुल इतना अद्भुत परमेश्वर है हमारा ही इज एबल टू मेक अ वे फॉर यू इन द सी और वो समुद्र में आपके लिए मार्ग तैयार करने के लिए वो काफी है यू आर फेसिंग टुडे चाहे कुछ भी चीज सामना कर रहे हैं आज अपने जीवन में My God is bigger. अगर आप कह सकते हैं कि मेरा परमेश्वर महान है, मेरा परमेश्वर बलवंत है, My God is well able. मेरा परमेश्वर योग्य है उसे करने के लिए. To bring me out of this problem when I speak the word. जब मैं वचन को करूंगा उसमें से बाहर निकालने के लिए वो तैयार है, योग्य है. Because you get to know God through His word. क्योंकि आप जानते हैं परमेश्वर को उसके वचन के द्वारा. You get to know how powerful He is through the word. अब वचन के द्वारा आप जानते हैं कितना सामर्थी परमेश्वर है आपका. He sends out angels to help you when you speak the word in faith. और जब विश्वास के द्वारा जब आप उस वचन को कहते हैं वो स्वर्गदूत को भेजता है आपके कार्य को करने के लिए so what happened? तब क्या होता है After the Israelites went into the sea and crossed the Red Sea, जब इसराइली लाल समुद्र को और जाते हैं उसे पार करते हैं The Egyptian army tried to do the same. और मिस्री सेना उसी प्रकार के कार्य को करने लगा जैसे इसराइली कर रहे थे they were drowned in the Red Sea. और वो लाल समुद्र में डूब गए थे Even today they find the chariot wheels in the Red Sea. और आज भी आप देख सकते हैं लाल समुद्र में वो रथ के जो चक्र होते हैं वहां पर पाया जाता है So this is what happened to them literally. यही हम देखते हैं उनके साथ घटा था जो सच the में Lord fought on their behalf. और उनके स्थान में परमेश्वर ने उनसे लड़ा you know, in था the new covenant, नई वाचा में हम देखते the devil हैं is defeated. शैतान पराजित हो चुका है। If you look at 1 John, अगर आप पहला यूहन्ना में देखते हैं, for this reason, और यही कारण से, Bible says, for this reason was the Son of Man manifested. और इसी कारण परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर का पुत्र प्रकट हुआ, that he might destroy the works of the devil, कि वो शैतान के कार्य को नाश करने पाए। One of the reasons why Jesus came, कई कारण थे, उनमें से एक कारण था कि यीशु मसीह इस प्रकार जगत में आया, is to destroy the devil for us. वो था कि
उस शैतान को नाश करने के लिए हमारे लिए। That's why the devil has only one message from my side. हमारी ओर से केवल एक ही संदेश उस शैतान की ओर है। Devil, you are defeated. शैतान तू पराजित है। At the cross of Calvary, you were stripped of all power. और क्रूस के कालवरी में हर एक सामर्थ के ऊपर उसने जयवंत हो गया तेरे ऊपर। Irreversibly defeated by Jesus Christ, my Lord and Savior. यीशु मसीह मेरा प्रभु और उद्धारकर्ता, उसके द्वारा तू पराजित हो गया। Don't magnify the devil. कभी भी शैतान की महानता को उस प्रकार कहने न पाए उनके सामने। Make him God. और उसको कभी भी परमेश्वर का स्थान न दे। He's under your feet. वो आपके चरणों में, आपके पांवों में है। He's defeated. वो पराजित हो चुका है। Champion has defeated Goliath. हमारा स्वामी यीशु मसीह गोलियात को पराजित कर चुका है यहाँ से। Just like David defeated Goliath. जिस प्रकार दाऊद ने गोलियात को मार डाला था, Jesus defeated the devil. उसी प्रकार यीशु ने शैतान को पराजित कर दिया। You need to believe it and confess it over your life. आप उस प्रकार विश्वास करें, कबूल करें और अपने जीवन में कहें। You need to keep saying. आप हर दिन लगातार इस प्रकार कहते रहें। Whenever the enemy shows up. जब कभी शैतान मुझे दिखाएगा उस बातों को, he'll come in different ways. वो विभिन्न तरहों से आपके पास आएगा। He'll come with discouragement. और वो निरुत्साहना के साथ आएगा। और वो भय के साथ आएगा। वो कमी के साथ आएगा। और वो बीमारों के साथ आएगा। Comes in different ways. विभिन्न तरहों से वो आपके पास आएगा। But he's defeated in your life. लेकिन वो आपके जीवन में पराजित है। If you have received Jesus as Lord and Savior. अगर यीशु को ग्रहण किए हैं उद्धारकर्ता के तौर पर अपने जीवन में, तब आप एक युद्ध स्थल में हैं मेरे प्रियो। Whether you like it or not. चाहे वो आपको अच्छा लगे या नहीं लगे। You know, I used to say I don't like wars. मैं कहती हूँ कि मुझे युद्ध पसंद नहीं। I don't like to talk to the devil. मैं शैतान से बातें करना नहीं चाहती। I only want to talk to Jesus. मैं केवल यीशु से बातें करना चाहती हूँ। I only want to enjoy the Lord in my life. और प्रभु को अपने जीवन में हर वक्त अनुभव करना चाहती हूँ। But the Lord taught me. मगर प्रभु ने मुझे सिखाया। Unless you speak to the devil. जब तक आप शैतान से बातें नहीं करेंगे, he will not go away from your life. वो आपके जीवन से कभी नहीं हटेगा। He will take what belongs to him. जो कुछ उसका है वो आपके जीवन से वो लेगा। He will come and trouble you. वो आपको परेशानी करेगा। And unless you speak the word, जब तक आप वचन को नहीं कहेंगे उससे, he will not go away. वो कभी आपको छोड़कर नहीं जाएगा। But when you keep proclaiming defeat over his life, जब आप लगातार घोषणा करते रहेंगे उसके ऊपर, उस पराजय को, even use the blood of Jesus to smite him. यहाँ तक कि यीशु के लहू को आप इस्तेमाल कर सकते हैं उसे मारने के लिए। And you speak it over his life, he will leave. उसके ऊपर आप उसको कहें, वो जरूर उसको छोड़कर जाएगा। We are called to fight the good fight of faith. और हमें बुलाए गए हैं उस विश्वास के अच्छे युद्ध को लड़ने के लिए। Faith in the blood of Jesus. जब हमें विश्वास है यीशु के लहू में। When we have faith in the love of God. परमेश्वर के प्रेम में जब हम विश्वास है। Then we have faith to believe that Jesus defeated the devil. तब हमारे अंदर में विश्वास होने पाए कि यीशु ने शैतान को पराजित कर दिया। Then we will see the victory of the Lord manifest in our life. तब हम देख सकते हैं यीशु के विजय को प्रकट होते हुए हमारे जीवन में। And we will see the glory of God descend upon. हम देखेंगे कि परमेश्वर की महिमा हमारे ऊपर उतरते That's हुए what we want in our life. और वही चाहते हैं हमारे जीवन में। And you and I can experience it. और आप और मैं उसको अनुभव कर सकते हैं अपने जीवन में। By faith. जब हम विश्वास के साथ चलते हैं। Releasing the power of the gospel over every situation. उस सुसमाचार के संदेश को जब हम छोड़ते हैं हर एक आदमी के ऊपर। Making the will of God over our life. परमेश्वर की इच्छा को हमारे जीवन के ऊपर हम जयवंत से भी बढ़कर है। After taking your place in Christ Jesus. अपना स्थान यीशु में लेने के बाद New covenant is a glorious new covenant. और जो नई वाचा है, जो महिमा से भरा हुआ वाचा है. You must not settle for anything less than the best in the new covenant. और नई वाचा में किसी भी रीति से आप मेल मिलाप ना करें उस उत्तम बातों के पराय. So we see here what it says in 1 John 3:8. और पहला योना 3:8 में क्या कहता है हम उसे देखेंगे। The second part of it says, for this purpose the Son of God was manifested. इस प्रकार कहता है परमेश्वर का पुत्र इसलिए प्रकट हुआ था। That he might destroy the works of the devil. कि शैतान के कामों को नाश करे। So you believe that. आप उसे विश्वास करें। And you confess it. और आप उसको कबूल करते हैं। And you will also be like the Israelites who won the victory, seeing the Egyptians drowned in the Red Sea. और आप देखेंगे उस विजय को जिस प्रकार इस्राएली देखे उस विजय को उस मिस्री उस प्रकार लाल समुद्र में डूबते हुए। Yes, next word says, by faith the walls of Jericho fell down after they were come past about 7 days. विश्वासी से यरीहो के शहर पना जब वे 7 दिन तक उसका चक्कर लगा चुके गिर पड़ी। Jericho was a walled city. और यरीहो ऐसा एक शहर था जिसके चारों ओर दीवार थे, शहर no पना one थी। could enter into Jericho. कोई भी उस यरीहो में प्रवेश नहीं कर सकता। They had moats on the compound, on the wall. और हम देखते हैं दीवारों में अपने दुश्मनों से बचने के लिए उस प्रकार सुरक्षा and की no बातें one could थी। climb and go into Jericho. और कोई भी उस प्रकार चढ़कर यरीहो में प्रवेश नहीं कर सकता था। But God told Joshua,
हुआ मगर परमेश्वर ने यहोशू से कहा, I have given you this land. मैंने इस देश को तेरे हाथ में दे दिया है. So what did they do? They had a plan. उनको क्या किया गया? उस प्रकार की योजना थी उनको. Jesus visited them as the captain of the host. और हम देखते हैं यीशु वहां पर आमंत्रित होता है जिस प्रकार उनकी अगुवों के तौर पर. Jesus gave them a plan. और उनको इस प्रकार की योजना दी. Said you need to walk around Jericho. For 7 days. और उनसे कहा कि आप यरीहो की चारों ओर 7 दिन And on the last day. और आखिरी दिन You need to shout. आपको चिल्लाना है. All of you together. हर एक व्यक्ति एक साथ. Those 7 days you should not open your mouth. और वो 7 दिन तक अपना मुंह कभी मत खोलना. Because when you open your mouth, you may speak the wrong words and faith is destroyed. और जब आप मुंह खोलेंगे, हो सकता है आप गलत विश्वास के शब्दों को इस्तेमाल करेंगे और पराजित होंगे. Instead of that, God gave them a plan. Don't say anything. उसके बदले में परमेश्वर ने उनको योजना दी कि आप अपना मुंह ना खोलें. On the seventh day. लेकिन सातवें दिन. When you walk around Jericho, the seventh time. जब यरीहो के चारों ओर 7 बार चलेंगे. What must you do? तब आपको क्या करना you है? Shout. आप जोर से चिल्लाएं. When you hear the trumpet, shout loudly. जब आप तुहरी के शब्द को सुनेंगे तब जोर से एक चिल्लाहट को चिल्लाएं. And when they obeyed that, जब उस प्रकार उन्होंने मान ली उनकी आज्ञा को, instruction of the Lord, और जो परमेश्वर का सलाह जो बताई गई, God supernaturally brought the walls of Jericho down. और परमेश्वर अलौकिक तौर पर उस यरीहो की दीवार को नीचे कर दिया पूर्ण तौर से. And all the Israelites could enter in and defeat the people who were inside Jericho. और हरेक इसराइली अंदर प्रवेश करते हैं और यरीहो के लोगों को वहां पर नाश करते हैं, मार डालते हैं. Supernatural act of God. और हम देखते हैं अलौकिक तौर पर परमेश्वर उनके लिए कार्य करता है. Obeyed the Lord. क्योंकि उसने परमेश्वर की आज्ञा का पालन किया था. The Lord tells us not to speak negative words over ourselves or our family members or in our office or wherever we are. परमेश्वर कहता है कभी भी नकारात्मक शब्द हमारी ओर, हमारे पड़ोसियों की ओर या और किसी के विरोध में आप कभी ना कहें, अपने दफ्तर में भी. Speak negative words. कभी भी नकारात्मक शब्द Those are the words produced in your heart by this evil spirit. और दुष्ट आत्मा के द्वारा वो शब्द आपके हृदय में उत्पन्न होता है. We won't be speaking the will of God or the word of God, but we'll be speaking our own feelings and what the devil has impressed in our heart. और हम परमेश्वर की इच्छा और वचन को नहीं करेंगे, मगर शैतान जो कुछ अंदर में भावना डाली है, उसको हम लगातार कहते रहेंगे अपने जीवन में. Then we cannot experience miracles in our life. तब चमत्कार को नहीं अनुभव कर सकते अपने जीवन में. If we want supernatural things to happen in our life, अगर हम चाहते हैं कि अलौकिक चीजें हमारे जीवन में हो, उस प्रकार like Joshua did. यहोशा जिस प्रकार कार्य किया, Joshua believed the land was already theirs. और यहोशा पहले से विश्वास किया ये जगह And हमारा the walls of Jericho were going to fall down. और यरीहो के उस शहर पना गिरने जा रहे हैं. And that's what happened. और वो उसी प्रकार हुआ भी. But the obedience part is very important. आज्ञा का पालन करना बहुत ही अलग भाग होता है. If they had spoken while they were walking in the first 7 days, the walls of Jericho would not have fallen down. अगर वो 7 दिन जब वो चल रहे थे, अगर वो बात करते लगातार, तो कभी भी वो दीवार उस प्रकार गिरती नहीं. Because they would have spoken words of unbelief. क्योंकि वो कहे होंगे वो अविश्वास के शब्द उनके जीवन में. Huge wall. एक बहुत बड़ा दीवार आपके सामने. With moats in it. और उस प्रकार सुरक्षा की बातें उसमें हैं. Over that houses were built over the wall. और दीवारों के ऊपर घर को बनाई गई थी. Next verse we're going to talk about is Rahab who lived on top of this wall. और अगला हम कहने जा रहे हैं राहब जो उस प्रकार की दीवार के ऊपर अपने घर को बनाई थी. So it was such a huge wall. उस प्रकार का बड़ा दीवार हम देखते हैं. God did it. There was no way the children of Israel could have thrown out that wall or destroyed that wall. जब तक परमेश्वर कार्य नहीं करता, तब तक इस्राएली उस प्रकार उस देश को नाश नहीं कर सकते और गिरा नहीं सकते उस दीवार को. Just like we saw in the Red Sea. जिस प्रकार हमने लाल समुद्र में देखा. Unless the Lord had divided the Red Sea, there was no way the Israelites would have walked on dry ground. जब तक परमेश्वर दो भाग नहीं करता, इस्राएली लोग उस प्रकार सूखी भूमि से कभी नहीं चल सकते थे अपने जीवन में. So unless God comes into our life. जब तक परमेश्वर हमारे जीवन में नहीं आता. Cannot experience supernatural things in our life. हम अलौकिक बात अपने जीवन में अनुभव नहीं कर सकते कभी भी. We'll just be like our neighbors who don't know the Lord. और हम अपने पड़ोसी के समान होंगे जो इस प्रभु को नहीं जानते हैं. Christ would have made no difference in your life. मसीह आपके जीवन में कुछ अलगाव नहीं कर पाता उस प्रकार. He has come to live in our lives and that would not show up at all. वो हमारे जीवन में आकर वास करना चाहता था, मगर उस प्रकार के जीवन को हम प्रकट नहीं कर पाते. We are called to experience the grace of the Lord Jesus Christ. यीशु मसीह के अनुग्रह को अनुभव करने के लिए हम बुलाए गए हैं. The grace of the Lord must be seen in our lives. और यीशु मसीह के अनुग्रह हमारे जीवन में प्रकट होने पाए लगातार. If that is not happening, अगर वो उस प्रकार
स्वीकार नहीं होता है। Because we are not believing in the right thing. तो हम उस प्रकार सही बातों में हम विश्वास नहीं Then करते हैं। Then we can't experience supernatural things in our life. तब हम अनुभव नहीं कर सकते अलौकिक बात हमारे जीवन में। So let's open our heart for supernatural things to happen. तो होने पाए कि अपने हृदय को खोले अलौकिक बात हमारे जीवन में। The next verse is talking about Rahab. और अगला आयत कहती है राहाब के बारे में। And about Rahab it says. और राहाब के बारे में इस प्रकार कहती है। By faith the harlot Rahab perished not with them that believed not when she had received the spies with peace. 31वां आयत विश्वासी से राहाब वेश्या आज्ञा न मानने वालों के साथ नष्ट नहीं हुई इसलिए कि उसने भेदियों को कुशल से रखा था। We can read that from the book of Joshua. और यहोशू की पुस्तक से हम उस आयत को पढ़ सकते हैं। What does Joshua talk about? वहाँ पर यहोशू किस बात को कहता है वहाँ About Rahab. और वहाँ पर राहाब के बारे में बताई गई है। Like we just read, she was actually a prostitute. और हम जानते हैं जिस प्रकार हमने पढ़ा, वो एक वेश्या थी। She was living on top of the wall. और वो रहती थी अपने घर को बनाई थी उस दीवार के ऊपर में। And Joshua had sent spies into Jericho. और हम देखते हैं यहोशू भेदियों को भेजता है यरीहो की ओर। And what did Rahab do? और तब राहाब ने क्या किया? They came to Rahab's place. और वो लोग राहाब के जगह में आई जहाँ वो रहती थी। Because they did not want others to know that they were spies. क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि अन्य लोग जाने कि वो उस प्रकार भेदिए हैं। So what happened? तब क्या हुआ? When they came there. जब वो वहाँ पर आए। The king realized that spies had come into Jericho. और राजा को पता चला कि वहाँ इसराइली लोग यहाँ पर भेद लेने आए हैं उनके देश में। The king sent people to Rahab's house. और राजा भेजता है लोगों को राहाब के घर में। And then, उसके बाद, when they met with Rahab, she said, जब वे उस राहाब से मिलते हैं, राहाब ने कहा, As it was getting dark, the spies left my house. They had come to my house, but they left. I don't know where they went. और संध्या हो रही है, वो भेदिए आए थे, मगर चले गए। मुझे नहीं मालूम वो कहाँ गए। What did Rahab do actually? सच में राहाब ने क्या किया था? She hid the spies upstairs on her terrace. और उन भेदियों को आपके छत के ऊपर छुपा रखी थी। She was not frightened of her king. वो अपने राजा से नहीं डरी थी उस प्रकार। Because she knew the Israelites had another king. क्योंकि वो जानती थी कि इस्राएलियों का एक अलग सा राजा। And she said this about them. और उस स्त्री ने इस प्रकार उनके बारे में कहा। The Lord has given you this land already. यहोवा ने इस देश को तेरे हाथों में दे दिया Verse है पहले 9. से ही। नवा पद। We know that the Lord has given you the land. हम जानते हैं यहोवा ने तुम लोगों को ये देश दे दिया। And that your terror is fallen upon us. और आपका भय इस प्रकार हमारे ऊपर पड़ चुका है। And that all the inhabitants of the land Faint because of you. और इस देश के सब निवासी तुम्हारे कारण घबरा रहे हैं। See, they had heard about the Lord. उन्होंने यहोवा के बारे में सुना है। They had heard that the Red Sea was dried up for the Israelites. और उन्होंने सुना था कि इसराइलियों के लिए लाल समुद्र भी उस प्रकार सूखा पड़ गया। And how all the Egyptians were destroyed in the sea. और उन्होंने सुना ये भी कि किस प्रकार मिस्री लोग लाल समुद्र में डूब गए थे। So when they heard about the Lord. जब उन्होंने यहोवा के बारे में सुना। God fought for Israel. और किस प्रकार यहोवा इसराइलियों के लिए लड़ा? And Rahab heard about it. और राहाब ने उनके बारे में सुना था। She chose to believe. और उन्होंने चुना विश्वास करने। That the God of Israel. कि इसराइल का परमेश्वर। Was much stronger than her own king. अपने राज्य से बढ़कर सामर्थी है। So she decided. तो इस प्रकार निर्णय लिया। She was going to hide the spies who came from Israel to spy out Jericho. और यरीहो को भेद करने के लिए आए भेदियों को मैं उस प्रकार छुपा रखूंगी जो इसराइल But she told them one thing. लेकिन राहाब ने एक बात उनसे We know the Lord has already given you this land. मैं जानती हूँ ये देश पहले से दे दिया गया है तुमको. When you come to take over this land, जब तुम आओगे इस देश को अपने वश में करने के लिए, Remember me and my household. याद रखे मुझे और मेरे परिवार को. Please don't destroy my house. मेरे घर को नाश मत करना कृपया करके. Kindness to me. मुझ पर दया करना. So what did these spies say? तब इन भेदियों ने उनसे क्या कहा वहाँ पर? They said if you call a thread on your window, उन्होंने कहा कि अगर एक लाल धागे को अपनी खिड़की से डालोगे, we will save you and your household. और हम आपको बचाएंगे और आपके घर को बचाएंगे. Everyone who's inside your house will be saved. जो कोई आपके घर में होंगे, वे सभी सुरक्षित होंगे. The scarlet thread is nothing else but the blood of Jesus. ये लाल धागा और कुछ नहीं है, केवल यीशु मसीह का लहू. Jesus said prostitutes and evil people will be in the kingdom of God. Those who have repented and those who have come to
to know Jesus as Lord and Savior. यीशु ने कहा कि वेश्य और बुरी अवस्था वाले लोग परमेश्वर के राज्य में होंगे, जो मन फिराकर यीशु के पास आएंगे उनका उद्धार जरूर होगा. But those who are self-righteous, मगर जो अपने आप को धर्मी ठहराते हैं, those who think they must be blessed because they do certain good things, और जो अपने आप में कहते कि मैं अच्छा कार्य करती हूँ इसलिए मैं उस प्रकार धन्य होंगी, who have pride in their heart to believe they are better than the others, और जिस प्रकार अपने अंदर में वो घमंड है मैं औरों से अच्छा हूँ, a holier than thou attitude, और आपके कार्यों से पवित्र मैं हूँ, such people will not enter into the kingdom of heaven, वैसे लोग स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं करने पाएंगे. They may be doing good deeds, हो सकता है अच्छे कार्य को करते होंगे, या बाइबल को पढ़ते होंगे. The Pharisees and the Sadducees knew the Torah by heart. फरीसी और सदूकी उस प्रकार तोरा को याद कर रखे थे पूरा. They were very religious people. और बहुत ही धर्मी लोग थे वो. If you read Matthew 24, अगर मत्ती 24 को आप पढ़ते हैं, how Jesus pronounced so many woes over them. आप देख सकते हैं यीशु मसीह कई हाय को कहता है उनके बारे में. Hypocrites. क्योंकि वो पाखंडी लोग थे. Because they had one thing inside and another thing outside. क्योंकि उनके अंदर में और कुछ था और बाहर में और कुछ था. They liked the praises of men better than the praises of God. परमेश्वर की स्तुति से बढ़कर वो मनुष्यों की स्तुति को चाहते थे अपने जीवन में. But here was a prostitute. मगर यहाँ पर एक वेश्य को हम देखते हैं. She and her household were saved. वो और उनका परिवार बचाया गया था. Because she showed her faith in action. क्योंकि उन्होंने उस विश्वास को दिखाया उस कर्म के द्वारा. And she tied a scarlet thread on her window. और उनकी खिड़की से लाल धागे को डाल दिया गया. The blood of Jesus on her heart. और यीशु मसीह का लहू उनके हृदय में. The blood of Jesus on her life. और यीशु मसीह का लहू उनके If जीवन you have में. The blood of Jesus on you, अगर आपके जीवन में यीशु मसीह का लहू God है तो will save you, परमेश्वर आपको बचाएगा. And you will have good works following you, और अच्छे कर्म आपका लगातार अनुकरण करते you are saved. क्योंकि आपका उद्धार हुआ Even है. In James, यहाँ तक याकूब में Both about Abraham and about Rahab are mentioned. और वहाँ पर हम देखते हैं अब्राहम और राहाब के बारे में साफ तौर पर बताया गया. Faith and works go hand in hand. किस प्रकार विश्वास और कर्म एक साथ चलती हैं. You will have works to demonstrate. जब आपके अंदर विश्वास होगा तो जरूर आपके काम उसे प्रकट करेगी. Because you believe, you read the Bible. क्योंकि आप विश्वास करते तभी परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं. Because you believe, you pray. आप विश्वास करते हैं इसीलिए प्रार्थना करेंगे. Because you believe, you give your tithes. क्योंकि आप विश्वास करते तभी आप दशांश देते हैं. Because you are righteous, you have the righteous deeds following you. क्योंकि आप धर्मी हैं इसलिए आप धर्म के कार्य करते हैं. Belief comes before all the actions. हरे कर्मों के पहले विश्वास आती You're है not saying, Lord, you bless me because I do those great things. आप नहीं कहते हैं परमेश्वर तुम मुझे आशीष दे क्योंकि मैं उस प्रकार अच्छे कार्य को करती हूँ. You don't be like the Pharisees and Sadducees. आप फरीसियों और सदूकियों के समान कभी ना बने. You be like a believer who has good works following you. आप एक अच्छे विश्वासी के समान हो जो विश्वास के बाद अच्छे कर्म करो. Our time is up. We will see you again. समय आगे निकल चुका है फिर से हम मिलेंगे आपसे. Let's pray. आइए प्रार्थना करें. Father, we come into your presence in Jesus' name. पिता हम यीशु के नाम में आपकी उपस्थिति में आते हैं. And we pray that we will have faith before anything else. हम प्रार्थना करते हैं और कुछ होने से पहले विश्वास हमारे अंदर में होने पाए. Jesus said, if you believe, you will see the glory of God. यीशु मसीह ने कहा अगर तू विश्वास करता है परमेश्वर की महिमा को देखेगा. जो कोई इस कार्यक्रम को देखते हैं उन सभी के लिए प्रार्थना करते हैं वो सभी परमेश्वर की महिमा को देखें. Help us to have good works because we believe. हम विश्वास करने के कारण हमारे अच्छे कर्म होने पाए. Because we are created for good works. क्योंकि हमें सृष्टि की गई है अच्छे कर्मों के लिए. Thank you for the life of Rahab. हम धन्यवाद देते हैं राहाब के जीवन के लिए. Who believed in the God of Israel and tied the scarlet thread in her home. जिसने विश्वास किया इसराइल के परमेश्वर के ऊपर और उस खिड़की की ओर लाल धागे को डाला. We will also be a people of faith who will have the blood of Jesus surrounding our home. होने पाए हम भी उस प्रकार के लोग होने पाए जो विश्वास के साथ हमारी चारों ओर यीशु का लहू बहने पाए प्रभु जी. And good works following us. और अच्छे कर्म हमारा अनुकरण In करने पाए. In Jesus name. यीशु मसीह के नाम Amen. में. आमीन. God bless you till we meet again. परमेश्वर आप सभी को आशीष करें जब तक हम फिर से मिलें. Christ is in you, the hope of glory in our hearts. He lives, His breath.